अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने अक्सर औक़ात देखा होगा कि कुछ बर्ड ऐसे होते हैं जो कि अच्छी खासी फीड खाते हैं, सीड भी खाते हैं, या आप उनको कोई भी सॉफ्ट फूड दे दें तो वो अच्छे तरीके से खा लेते हैं और उसके बावजूद भी वो कमज़ोर होते चले जाते हैं। और एक वक्त आता है कि वो बहुत ही कमज़ोर हो जाते हैं और उनकी डेथ हो जाती है। अक्सर दोस्त ये क्वेश्चन पूछते हैं कि इनका क्या किया जाए। बर्ड्स बिल्कुल ठीक ठाक है, सीड भी बेहतर तरीके से खाता है, मगर इसके बावजूद वो कमज़ोर हो चुका है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन सा रीज़न है जिसकी वजह से आपके बर्ड्स बिल्कुल ठीक होते हैं, फीड भी खाते हैं, मगर फिर भी कमज़ोर होते चले जाते हैं और वो सोकड़े में चले जाते हैं और उसके बाद उनकी डेथ हो जाती है। तो चलिए देखते हैं ये वीडियो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं बर्ड्स लवर एक बार फिर आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ जिसमें बर्ड्स लवर के लिए बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि उनको मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके, ताकि कोई भी मालूमाती वीडियो उनसे मिस ना हो। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। अक्सर दोस्त ये क्वेश्चन करते हैं कि बर्ड फीड, सीड्स, फ्रूट्स, सॉफ्ट फूड और इसके अलावा सब कुछ जो कुछ उसको प्रोवाइड किया जाता है वो अच्छे तरीके से खाता है, मगर उसके बावजूद भी वो दिन ब दिन कमज़ोर होता चला जा रहा है। उसकी फीदर्स की शाइनिंग कम हो रही है, उसकी सीने की हड्डी निकल आई है और वो सोकड़े में चला गया है। तो इसका क्या रीज़न हो सकता है? जिस तरह कि आप जानते हैं कि बाज़ बच्चों के पेट में भी कीड़े हो जाते हैं या इंसानों के पेट में भी कीड़े हो जाते हैं, इसी तरह बर्ड्स के पेट में भी कीड़े हो जाते हैं। बर्ड जो कुछ भी खाता है मगर उसका फ़ायदा उसे नहीं पहुँच पाता। उसके तमाम की तमाम खुराक वो कीड़े खा लेते हैं, जिसकी वजह से फीड का कोई भी फ़ायदा उस बर्ड तक नहीं पहुँच पाता। या अगर मिसाल के तौर पे आपके बर्ड्स बिल्कुल हेल्दी हैं और आप चाहते हैं कि आपके बर्ड्स के पेट में कीड़े ना हो, तो आपको चाहिए कि आप अपने बर्ड्स की, स्पेशली जब आपने बर्ड्स को ऑफ सीजन में रखा होता है तो उस वक्त उनकी डिवॉर्मिंग कर दिया करें। डिवॉर्मिंग एक ऐसा तरीका है यानी कि उनके पेट के अंदर जो वर्म्स पाए जाते हैं उनको मारना। डिवॉर्मिंग का कोर्स कराना बहुत ही आसान है, जिसके लिए आपको एक मेडिसिन दरकार होगी जिसे जेंटिल कहते हैं। जेंटिल आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल सकती है, जिसकी कीमत पाकिस्तानी 20 रुपये है। आप आधे लीटर पानी के अंदर 5 ml जेंटिल को मिलाकर अच्छे तरीके से मिक्स करें और अपने बर्ड्स के केज में सिर्फ 4 घंटों के लिए रखें। एक बात का ध्यान रखें कि जब आप जेंटिल के मेडिसिन देने लगें तो आप अपने बर्ड्स को कम से कम 3 से 4 घंटे प्यासा रखें, ताकि जब आप उसे मेडिसिन मिला पानी देंगे तो उसके ऊपर टूट पड़े और वो उससे जल्दी से पी लें। इस पानी को केज के अंदर 3 से 4 घंटे रखें और उसके बाद उसे निकाल लें। 4 घंटों से ज़्यादा कोई भी मेडिसिन वाला पानी केज के अंदर रखना बेहतर नहीं होता। इसी तरीके से आप दूसरे दिन भी करें और तीसरे दिन भी इस प्रोसेस को दोहराते रहें। 3 दिन का कोर्स कराने के बाद आप 15वें दिन यानी कि 2 हफ्ते बाद दोबारा इसी तरीके से 1 दिन का कोर्स करवाएं और फिर हर 3 महीने के बाद एक बार जेंटिल ज़रूर दे दिया करें। इसका फ़ायदा ये होगा कि जिन बर्ड्स के पेट में कीड़े हैं तो वो ख़त्म हो जाएंगे, या फिर अगर आपके बर्ड्स के पेट में कीड़े नहीं हैं तो उसमें कीड़े पैदा नहीं होंगे। आपने अक्सर सुना होगा जो लोग कहते हैं कि आप अपने बर्ड्स की डिवॉर्मिंग कर दिया करें, तो वो डिवॉर्मिंग का तरीका यही है। ये तो थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन ज़रूर दबाएं ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। बाकी दुआ में याद रखें, अपना और अपने बर्ड्स का अच्छे से ख्याल रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।